जय हिंद दोस्तों। दोस्तों ओआरओपी में भी विसंगतियां हैं, पे कमीशन में भी विसंगतियां हैं, इसका समाधान भी होगा, लेकिन न इसका समाधान जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन करने से होगा और ना ही अधिकारियों और जवानों के बीच में दरार डालकर राजनीति करने से होगा, बल्कि इसका समाधान केवल एक तरीके से हो सकता है और वही बताया है रिटायर्ड चीफ एयर मार्शल आरकेएस भदुरिया साहब ने। आप पहले उनकी पूरी बात सुनिए, उसके बाद इस पर चर्चा करेंगे। One is from pay commission and its follow up some anomalies there, and other is ORP related some anomalies which have all been taken up by the service with the ministry. The fact that it is taking time to resolve does not mean that it is not in the process. I got more concerned in the last one odd week when a different twist to this is being given in terms of creating a wedge between officers and men, that officers are getting more, they've got the benefit and the men have not. It's not from our organization, I again said, none from the air veterans, but it is in a different sphere with some small veterans organization which are heading this, which is taking a political color. I'm only sharing with you with open mind for us all to realize that we must stay away from this. There is nothing like this, there is no merit in these arguments. I am aware of each single anomaly and cases that have been taken up. Should anybody feel the need that some issues that have not been looked at or not addressed, the best thing to do is to approach the branches and or to the AFA, and we take up immediately if there is a logic in it and there is something that needs looking into. It is taken up with the service and with the ministry straight away. So that is the best way to go. I would urge all of you, and firstly I would appreciate that none of our veterans were involved, but I must clearly spell out and my request and urge all of you that we must in this political times stay away from the politics of it. Whatever is correct and justified, which needs to be taken up, must be taken up through the right channels. That is the only way result comes. That is the only way outcome would happen. That is the only way the issue will get addressed. The agitation or sitting in janta manta or getting into the politics of it will never ever get you results. Just sharing my thoughts on it because I have this opportunity, and I was really concerned on the ways some of the things are getting twisted and it's going on different angles. So thank you very much for being here, and it's really great to see all of you. So दोस्तों आपने आरकेएस भदुरिया साहब को सुना, लेकिन आखिर उनको यह सारी बातें कहने की जरूरत क्यों पड़ी? जी हाँ दोस्तों, आपको पता ही है कि कुछ दिन पहले राहुल गांधी जी लद्दाख में गए थे, वहां पर पूर्व सैनिकों के साथ बैठक में जो है उन्होंने इस मुद्दे पर, ओआरओपी के मुद्दे पर कुछ बात कही थी। पहले उनकी बातों को सुन लीजिए, उसके बाद दोस्तों इन सब पर आगे चर्चा करेंगे। वन रैंक वन पेंशन में ऑफिसर्स को ज्यादा फायदा मिला और जो हमारे जवान हैं उनको कम फायदा मिला। मतलब शायद ओआरओपी ज्यादा जवान को चाहिए होता है, मतलब उसके लिए ज्यादा जरूरी है। तो दोस्तों आपने ये दोनों वीडियो देखे और इन चीजों से दोस्तों एक बात तो साफ जाहिर है कि पे कमीशन में और ओआरओपी में विसंगतियां हैं। और जिस प्रकार से रिटायर्ड चीफ एयर मार्शल साहब ने कहा है कि मैं हर विसंगति और मामलों से अवगत हूं, इसका मतलब दोस्तों बड़े अधिकारी हैं हमारे, उनको भी ओआरओपी के बारे में, जो उन पर विसंगतियां हैं उसके बारे में पता है। और जो देश भर में पूर्व सैनिकों के द्वारा इसका विरोध किया जा रहा है, विसंगतियों को दूर करने के लिए लगातार धरना प्रदर्शन किए जा रहे हैं, वो हर चीज से जो है वाकिफ हैं, अवगत हैं। अब दूसरी चीज दोस्तों कि इस राजनीतिक समय में, उन्होंने कहा कि इस राजनीतिक समय में, यानी कि चुनाव का समय आ चुका है 2024 का, तो उन्होंने कहा कि इस बात को राजनीतिक रंग दिया जा रहा है कि ओआरओपी में अधिकारी को ज्यादा मिल रहा है और जवानों को कम। तो अपने राजनीतिक उद्देश्यों को पूरा करने के लिए अधिकारियों और जवानों के बीच दरार डालने का प्रयास किया जा रहा है, जो कि बिल्कुल गलत है, नहीं होना चाहिए। दोस्तों उन्होंने कहा है कि योजनाओं में, चाहे ओआरओपी हो चाहे पे कमीशन हो, उनमें विसंगतियां सामने आई हैं, लेकिन इनका समाधान न जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन करने से होगा और ना ही इस पर राजनीति करने से। जो भी जायज विसंगतियां हैं जिन्हें सही किया जाना चाहिए, उनको जो है सही माध्यम से ही
उठाया जाना चाहिए। यही एकमात्र तरीका है जिससे इस मुद्दे का समाधान हो सकता है। इस पर काम भी चल रहा है, देर लगेगी लेकिन जो है इसे सही किया जाएगा। तो पूर्व सैनिकों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि योजनाओं में विसंगतियां सामने आई हैं, जिनमें एक वेतन आयोग और इसकी सभी विसंगतियां हैं और दूसरा वन रैंक वन पेंशन से संबंधित विसंगतियां हैं, जिन्हें सेवा द्वारा मंत्रालय के साथ में उठाया गया है। यानी कि दोस्तों इनके बोलने से तात्पर्य यह है दोस्तों कि ORP से संबंधित विसंगतियों को लेकर के जो है या तो आर्मी हेडक्वार्टर के द्वारा या तो एयरफोर्स हेडक्वार्टर के द्वारा मंत्रालय के सामने जो है यह विषय उठाया गया है। और तथ्य यह है कि इसके हल में अधिक समय लग रहा है। उनका कहना है कि इसके हल में जो है अधिक समय लग रहा है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि यह प्रक्रिया में नहीं है। मतलब उनका कहने का है कि इस पर काम चल रहा है और जो भी विसंगतियां हैं उन्हें दूर किया जाएगा, लेकिन यह जो है सेवा के माध्यम से ही होगा, ना कि जंतर मंतर पर धरना देने से या फिर पॉलिटिकल उद्देश्यों को पूरा करने के लिए अधिकारियों और जवानों के बीच में दरार डालकर राजनीति करने से। तो दोस्तों जो भी हो, लेकिन सरकार को इन विसंगतियों को जल्द से जल्द दूर करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इसके कारण ऑफिसर्स और जवानों के बीच में दरार पैदा करना या फिर होना देश के लिए सिक्योरिटी कंसर्न तो है ही, लेकिन चुनाव के दौरान अलग अलग पार्टियां इसे राजनीतिक मुद्दा भी बनाएंगी। इस पर वो पूर्व सैनिकों के वोट हासिल करने के लिए कई प्रकार के वादे भी करेंगे, भले ही बाद में इसका हल उनके द्वारा ना किया जाए और इसके साथ ही न्याय न होने पर पूर्व सैनिक भी लगातार धरना प्रदर्शन और रैलियां करते ही रहेंगे, जिसका कि राजनीतिक पार्टियां अब चुनाव के दौरान फायदा उठाने वाली हैं। इसलिए जो है सरकार को चाहिए कि इसे जो है जल्द से जल्द जो भी विसंगतियां हैं उनका समाधान किया जाए। तो दोस्तों आपकी भी कुछ राय हो तो आप भी वीडियो में कमेंट के माध्यम से अपनी राय लिख सकते हैं। इसी के साथ अपनी वीडियो यहीं पर समाप्त करता हूं। जल्द मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।